आज हम फिर से एक वीडियो लेके हाजिर हैं आपके लिए, जो कि बहुत ही इस तरह के फॉल्ट को जल्दी पकड़ में नहीं आता है। जितना भी फॉल्ट आपको दिखाते हैं सब इसी तरह के फॉल्ट दिखाते हैं। ये वीडियोकॉन की टीवी है, वीडियोकॉन हो या सनसुई हो, सब एक ही रहती है। ये सनसुई है और जिसमें पावर सप्लाई इसकी पूरी तरह से ऑन है। और जब हम इसको ऑन करते हैं, मेन सप्लाई देते हैं, देखिए इसमें ऐसे आवाज़ आती है, सुनाई दे रही है आपको, सी से करके आवाज़ आती है। और डिस्प्ले पे कुछ भी नहीं आता है। हम इसको फिर से बंद करके फिर से चालू करके आपको दिखाते हैं। इसमें स्क्रीन पे कुछ भी नहीं आता है, ना रिफ्रेश आएगा, चाहे जितनी आप इसको चाहे स्क्रीन बढ़ा लो, पीछे से कुछ भी कर लेंगे, ये स्क्रीन पूरी तरह नहीं आएगी। टीवी हमारी बराबर ऑन होगी। देखिए ये एलईडी जल रही है। अब इसको ऑन करते हैं, ये ऑन हो गई टीवी, लेकिन स्क्रीन पर कुछ नहीं आ रहा है, किसी प्रकार का कोई रजिस्टर नहीं आ रहा है। तो इस तरह के फॉल्ट में इसमें आप किस सेक्शन में फॉल्ट है, कहाँ है, हम आपको दिखाएंगे। और इस तरह के फॉल्ट बहुत ही कम मिलते हैं और अक्सर इस तरह के फॉल्ट केवल वीडियोकॉन और सनसुई के ही टीवी में ही देखने को मिलता है, बाकी और में तो अभी तक नहीं मिला है। तब तक हम इसको, जब तक टीवी को ओपन करते हैं तक आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है, इसका कोई चार्ज नहीं लगता है। देखिए हमने पूरा टीवी को खोल के आपको दिखा रहे हैं। ये सर्किट है सनसुई अल्ट्रा स्लिम टीवी की। अब इसका जो वायर लगा हुआ है, इसके सॉकेट निकाल दें, तभी ये फिर पीछे से प्लेट आप इसको खोल सकते हैं, नहीं तो नहीं। हम आपको इसमें सबसे पहले सप्लाई चेक करके दिखाते हैं कि सप्लाई कितनी है और कितनी होनी चाहिए। कहीं हमारा फॉल्ट सप्लाई से ही तो नहीं है, इसलिए हम आपको पहले पावर सप्लाई चेक करके दिखाएंगे पूरी तरह से कि सप्लाई हमारी सही है या नहीं। फिर हम आपको फॉल्ट की तरफ ले चलेंगे। और इसमें देखिए, जब ये सप्लाई, जब टीवी ऑन होगी तब इसमें 110 आता है, उसके पहले 40, 50, 60 कुछ भी वोल्ट आएगा। देखिए 60 वोल्ट दिखा रहा है। जब इसको हम स्टैंड बाय रिलीज़ करेंगे तब ये 110 की सप्लाई बताएगा। इसी तरह से जितनी सप्लाइयाँ हैं सब वो कम ही बताती हैं। सॉरी, ये सनसुई हो या वीडियोकॉन टीवी हो, सबकी पावर सप्लाई इसी तरह से होती है। जब ये स्टैंड बाय रिलीज होगी तब इसकी सप्लाई जस्ट डबल होगी। जैसे 6 वोल्ट है तो 12 वोल्ट, 13 वोल्ट, 15 वोल्ट आ जाएगी, जो 60 वोल्ट दिखा रहा है 110। जब ये टीवी ऑन होगी तो ये 110 पूरा आ जाएगा। तो इसलिए जब तक स्टैंड बाय ना रिलीज हो तब तक आप इस पर ध्यान ना दें कि सप्लाई कम है, सप्लाई सही है। जब इसको स्टैंड बाय करते हैं, देखिए ये हमारी EEPROM आईसी है, जिसको मेमोरी आईसी कहते हैं। ये भी, यहाँ भी सप्लाई आ रही है और सप्लाई पूरी तरह से हमारी सही है। अब हम इसको ऑन करते हैं और ऑन करने के बाद देखिए हमारी सप्लाई बढ़ जाएगी। ये देखिए 115-16 वोल्ट आ रहा है, इसका मतलब सप्लाई हमारी पूरी तरह से सही है। अब जो सप्लाई सही है तो 180 वोल्ट देखिए कम आ रहा है, 130 वोल्ट के आसपास दिखा रहा है। इसको आना कितना चाहिए, 170 वोल्ट, 180 वोल्ट या 190 वोल्ट, इतनी सप्लाई इसमें आनी चाहिए, जो कि इसमें नहीं आ रही है। तो ये 180 वोल्ट का फॉल्ट भी नहीं है और फिलामेंट भी लगभग
1 वोल्ट 2 वोल्ट 1 वोल्ट 2 वोल्ट दिखा रहा है। पावर सप्लाई हमारी पूरी तरह से ओके है और फिलामेंट सप्लाई भी नहीं आ रही है, फिलामेंट भी नहीं जल रहा है। तो ये फिलामेंट सप्लाई की भी खराबी नहीं है, ये खराबी कहीं और से है। हम आपको दिखाते हैं खराबी क्या है इसमें। और ये 180 वोल्ट भी बराबर नहीं आ रहा है, 130 वोल्ट आ रहा है और फिलामेंट भी हमारा कम आ रहा है। तो ये जो आउटपुट सेक्शन है ये फॉल्ट इसी में है। हम आपको दिखाते हैं क्या फॉल्ट होता है इससे। इस तरह के फॉल्ट में जब टीवी को ऑन करेंगे सी करके आवाज़ आएगी लेकिन ऑन नहीं होगा। तो इसमें जो ये नीले वाले 2 पीएफ लगे हुए होते हैं आउटपुट पे, ये जब ख़राब हो जाते हैं तब इस तरह के फॉल्ट आते हैं। ये जो दोनों पीएफ लगा हुआ है ये दोनों पीएफ ख़राब है। एक तो जल गया है, जो देखिए काला हो गया है, हम आपको दिखा रहे हैं। ये लाल वाले नहीं, जो नीले वाले लगे हुए हैं, ये नीले वाले पीएफ जो हैं, एक तो काला हो गया है, दूसरा नीला ही है, लेकिन ये दोनों ख़राब हो गए हैं, फट गए हैं। जब ये दोनों पीएफ ख़राब हो जाते हैं तो इस तरह के फॉल्ट आते हैं, जिनको ढूंढना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आप इस पर सप्लाई नहीं चेक कर सकते, आप पीएफ को मीटर से चेक नहीं कर सकते, इसलिए इनको ढूंढना बहुत ही मुश्किल काम होता है इस तरह के फॉल्ट को। तो हम आपको दिखाते हैं किस तरह से टीवी को ठीक किया जा सकता है। पीएफ को हमने निकाल लिया है। पहले हमें दोनों पीएफ को निकाल लेना है। पीएफ को निकालने के बाद अच्छे से सर्किट को साफ़ करना है। उसके बाद यदि आप नया नहीं लगाएंगे तो भी टीवी पूरी तरह से ऑन हो जाएगी, लेकिन लेफ़्ट साइड और राइट साइड में रास्टर थोड़ा छोटा हो सकता है या कटा आ सकता है। ये 681 2K वोल्ट का पीएफ है, जो बूस्टर पे लगाया जाता है। ये दोनों के दोनों पीएफ ख़राब हुए हैं, जिनको हम नया लगाएंगे। हम नया लगा के आपको दिखाते हैं कि किस तरह से फॉल्ट दूर किया जा सकता है इस तरह के फॉल्ट। बाकी आप सर्किट में ढूंढते रह जाएंगे, फॉल्ट आपको मिलेगा नहीं। और इस तरह के फॉल्ट, ये तो मान लीजिए ये पीएफ फटा हुआ है या जल गया है, दिखाई दे दिया, और जब फटा नहीं रहता है, जला नहीं रहता है, तब और भी मुश्किल हो जाती है। तो इस तरह के फॉल्ट जब भी आए, कुछ करना नहीं है, सीधे आँख मूंद के आपको ये दोनों पीएफ निकाल लेने हैं और दूसरा नया पीएफ इसमें डाल देना है। ये 681 है 2K, जिसका वोल्ट है 2000 वोल्ट। 2K का मतलब है 2000। अब इसमें लगा दें। लगाने के बाद इस हमने पीएफ को लगा लिया है। अब हम आपको टीवी को चालू करके दिखाते हैं हमारा फॉल्ट दूर हुआ है कि नहीं।
ये देखिए हमने दोनों पीएफ लगा दिए हैं। वैसे 3 पीएफ इसमें लगा हुआ होता है, किसी किसी में 2 ही लगा हुआ होता है, किसी किसी में 1 ही लगा हुआ होता है, लेकिन अधिकतर 3 पीएफ लगते हैं। अब हमने इसको सप्लाई दे देनी है और सप्लाई देने के बाद हम आपको चेक करके दिखाते हैं कि जो हमारा 180 वोल्ट कम आ रहा था और फिलामेंट कम आ रहा था वो देखिए सही हुआ या नहीं हुआ, स्क्रीन कुछ आई कि नहीं आई। देखिए हम आपको सप्लाई चेक करके दिखाते हैं। ये 59 वोल्ट और टीवी ऑन हो गई, 116 वोल्ट दिखाने लगा। अब आपको हम 180 वोल्ट चेक करके दिखाते हैं। देखिए 190 वोल्ट पूरा आने लगा और टीवी भी हमारी ऑन हो गई है। आप मीटर के बगल से देख सकते हैं, हल्का हल्का वहाँ रोशनी दिखाई दे रही है। टीवी हमारी ऑन हो चुकी है और हम आपको पीछे ले चलते हैं और टीवी स्क्रीन की तरफ और आपको दिखाते हैं स्क्रीन आई कि नहीं आई है। देखिए हमारी स्क्रीन पूरी तरह से आ गई है। इसका EST किसी ने बढ़ा दिया है, ये पहले किसी के पास, किसी मैकेनिक के पास गई थी जो नहीं कर पाए, तो वो EST बढ़ा के चेक कर रहे थे, इसलिए इसकी EST बढ़ा दिए हैं। इसको हम मिलाने के बाद मिला देंगे, ठीक हो जाएगी। अब ये टीवी पूरी तरह से हमारी ठीक हो गई है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।